डोडा किश्तवाड़ जिलों के कुछ मैदानी क्षेत्रों सहित ऊपरी इलाकों में भारी बर्फबारी और बारिश हो रही है। डोडा जिलों में भारी बर्फबारी दिशा मरमत, भद्रवा, भार बागला, गंधो, भलेसा, कैलाश पर्वत श्रृंखला, आशा पाटी, सेजदार, चतरार गैली इत्यादि में देखी गई है। मैदानी इलाकों में किश्तवाड़, भाद्रवा और बटोद कस्बों में भी स्नोफॉल हुआ है। बर्फबारी और बारिश के चलते कई क्षेत्रों में तापमान बहुत कम हो गया है, जिसकी ठंडी लहरें चिनाब घाटी में भी देखने को मिली हैं। भारी बर्फबारी के कारण कुछ गांव बिजली के बिना जीवन जी रहे हैं और संबंधित अधिकारियों से बुनियादी सुविधाओं को देखने के लिए कहा गया है, ताकि लोगों को और मुश्किलों का सामना न करना पड़े। विभिन्न स्तरों पर नियंत्रण कक्षों के प्रशासनिक अधिकारियों को पहले से ही दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, ताकि आम जनता को सर्द मौसम में कोई परेशानी न हो। इसी बीच द्रास और मनी मार्ग में बर्फबारी के कारण श्रीनगर लेह रोड को यातायात के लिए बंद कर दिया गया है। वीडियो बना आइंदा बनोसी वहां सेकंड में शॉट क्लिप नहीं बाजा मुझे तो ये शुमारी नहीं लोग तो अच्छे नहीं नाजरीन ज़रा होर की थी। डोडा जिला से आबिद बानी, अलर्ट इंडिया न्यूज।